सब्सक्राइब कीजिए डायमंड स्टडी चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है साहिल शेख, आप देख रहे हैं डायमंड स्टडी चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि मेरे पास कोर 2 डीओ का कंप्यूटर है। उसके अंदर मुझे लगाना है ग्राफिक कार्ड। तो ग्राफिक कार्ड लगाने के लिए जो है मैं 710 का जो है वो ग्राफिक कार्ड मैंने ले लिया है, जो कि कंपनी जोटेक है। जोटेक कंपनी का नाम अच्छा चलता है और काफ़ी सारी कंपनियों में ये यूज़ होता है, इस वजह से मैंने ये लिया है। और इसमें मुझे एक्सटेंड वारंटी यानी 3 साल की वारंटी जो है इसके अंदर मुझे मिली है। और मेरा जो कंप्यूटर है उसके अंदर 4 GB रैम और 500 GB हार्ड डिस्क और 160 GB एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लगाया हुआ हूँ मैं। और उसके ही अंदर मुझे ये ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल करना है। क्यों, क्या उसके अंदर गेम वगैरह या फिर कोई भी मैं ग्राफिक कोरोड्रो इलिस्ट्रेटर जब चलाता हूँ तो बहुत स्लो चलता है। इसको लगाने से वो यकीनन बहुत स्मूथ चलेगा। तो सबसे पहले मैं इसे कर लेता हूँ ओपन। वहाँ से चेक करके इसे ओपन करके लिया गया था, लेकिन आप लोगों को अच्छे से बताने के लिए मैंने इसको ऐसा किया हुआ हूँ। इसके साथ ये मिलता है 2, ये जो है एक HDMI की और एक ईयरफोन्स की, जो कि उसको सपोर्ट करने के लिए CPU में लगी होती है। इसमें से ले लेते हम जो ग्राफिक कार्ड। देखो यहाँ पे ग्राफिक कार्ड है। ये ग्राफिक कार्ड्स में फ़ैन भी लगा हुआ है। मेरे दोस्त ने लिया था 4 GB का ग्राफिक कार्ड, उसके अंदर ये फ़ैन जो था वो नहीं लगा हुआ था। तो दोस्तों, ये 710 है और मैं कोर 2 डीओ में लगाता हूँ। इसका परफॉर्मेंस जो है वो बहुत ही अच्छा आएगा। इसकी गारंटी जो है ये मैं देता हूँ, क्योंकि इसे यूज़ करने वाले ही जानते हैं कि आपका कोर 2 डीओ है या डुअल कोर है। आप जो भी इसे यूज़ करेंगे वो इसे समझ जाएंगे कि ग्राफिक कार्ड से क्या होता है। जो लोग नए हैं या फिर नए आए हैं उन्हें इतनी मालूमात नहीं होगी इसके बारे में। देखो दोस्तों, ये ग्राफिक कार्ड आप जब अपने CPU में या ये CPU में लगाएंगे तो CPU में लगाने के बाद इस जोटेक का जो है DVD है ये मुझे इंस्टॉल करना होगा। अगर आपके पास DVD राइटर नहीं है तो आप इंटरनेट से ये जोटेक का ड्राइवर डाउनलोड करके इंस्टॉल भी कर सकते हैं। और इसके साथ कुछ चीज़ आपको दी गई है। और ये 2 GB का ग्राफिक कार्ड मुझे कितने में मिला है? ये मुझे 2850 रुपये में जो है ये ग्राफिक कार्ड मुझे मिला है। और ये लिमिटेड रोड गया था मैं, वहाँ से मैंने इसे ले लिया है। अब मैं इसको कर लूँगा इंस्टॉल करने से पहले, ये CPU में लगाने से पहले कुछ जानकारी मुझे जानना ज़रूरी है। कि दोस्तों, ऐसा होता है कि कई लोग ऐसा समझ बैठे हैं कि ये भाई DDR3 DDR2 लगती है। आप कोई भी ग्राफिक कार्ड अपने CPU में लगा सकते हैं। थोड़ी सी उसकी शर्त है, वो जान लेना इसे पढ़कर या फिर इंटरनेट से। अगर आपको फिर भी ना समझ में आए तो मुझे कमेंट कर देना। आपका डुअल कोर हो, कोर 2 डीओ हो, जो भी है, आपका जो भी CPU हो और उसके अंदर इसकी जो है वो पिन जो है लगती हो, तो आप इजीली इंस्टॉल कर पाएंगे ग्राफिक कार्ड्स। तो मैं उसको बता देता हूँ कि वो CPU में मदरबोर्ड में कौन सा उसका जो पिन है, कौन सा उसका क्लिप है जहाँ पे इसको फिट किया जाएगा। जिन लोगों के CPU में ये ब्लैक कलर का एक कार्ड जैसा लगा हुआ हो, जो कि एक पिन है, यहाँ पर आप अपना ग्राफिक कार्ड जो है वो लगा सकते हैं। यानी जिन लोगों के CPU में ये पिन जो है आपको अगर नज़र आ रही हो, यहाँ पर जो एक कनेक्टर यहाँ पे ये नज़र आ रहा हो, तो समझ लीजिए कि यहाँ पर आप अपना ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं। तो ये ग्राफिक कार्ड लेने से पहले देख लेना कि आपके CPU में यह है या नहीं। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर मेरे चैनल पर
कुछ ऐसे नए लोग हैं वो ज़रा भी इसके बारे में जानकारी नहीं रखते हैं। तो यहाँ पे हम लगा लेंगे सबसे पहले ग्राफिक कार्ड। यहाँ पे जो है मैंने ग्राफिक कार्ड लगा लिया है, उसी ब्लैक में जो आपको मैंने बताया था। आसानी से और आराम से मुझे इसे फिट करना था, मैंने इसे फिट कर लिया है। और कोई हार्ड काम और कोई टेंशन वाली बात इसमें नहीं है। ये एक 15 से 16 साल का जो बच्चा है वो आसानी से ये इंस्टॉल करके इसका ड्राइवर पैक भी इंस्टॉल कर लेगा। ये जो केबल था वो ऊपर सीपीयू में लगा था, उसे निकाल कर मुझे जो है ग्राफिक कार्ड में लगा लेना है। और इसमें और भी कुछ ऑप्शन है अपने मॉनिटर को कनेक्ट करने के लिए, HDMI है और काफ़ी सारी चीज़ इसमें दी गई है। अब मैं क्या करूँगा, अपने DVD राइटर से ड्राइवर जो है वो इंस्टॉल कर लूँगा। और जिन लोगों के पास DVD राइटर नहीं है या फिर DVD राइटर ख़राब हो चुका है, तो आप अपने इंटरनेट के ज़रिए ड्राइवर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। जिन लोगों को ना समझ में आए तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। हाँ तो दोस्तों, मैंने अपना कंप्यूटर ऑन कर लिया है। ऑन करने के बाद यहाँ पे GTA ब्लेंडर जिस तरीके का आपको आइकन यहाँ पे नज़र आ रहा है, ये बड़ा बड़ा नज़र आ रहा है क्योंकि मैंने इसमें ड्राइवर इंस्टॉल नहीं किया है। मैंने ग्राफिक कार्ड लगाया है, वहाँ तक आपको दिखाकर ये जब मैंने अपना PC ऑन किया, PC ऑन करने के बाद इस तरीके का आपको आपका डिस्प्ले भी बड़े बड़े आइकन आपको नज़र आएंगे। तो आपको अभी क्या करना होगा, जो ड्राइवर पैक जो उसके साथ आया है ग्राफिक कार्ड के साथ, उसे इंस्टॉल करना होगा। अगर आपके पास DVD राइटर नहीं है तो आप इंटरनेट से ड्राइवर पैक डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने DVD जो है वो लगा लिया है। DVD लगाने के बाद यहाँ पे ड्राइवर इंस्टॉलेशन में जाने के बाद यहाँ पे मैं डबल क्लिक कर लूँगा तो कुछ ऑप्शन आएंगे मेरे पास। ये जो बाइट है 32 बाइट और 64 बाइट, कुछ लोग इसे बाइट कहते हैं, कुछ लोग इसे बीट कहते हैं। तो मैं यहाँ पर कंप्यूटर पे आने के बाद प्रॉपर्टीज़ पे जाऊँगा। प्रॉपर्टीज़ पे जाने के बाद यहाँ पे मैं देख लूँगा मेरा सिस्टम टाइप है 32 बिट या बाइट। तो यहाँ पे मैं आ जाऊँगा विंडोज 7, 8 विस्टा 32 बिट या बाइट, जो लोग इसे कहते हैं वो समझ जाइए। तो ये मेरा विंडोज 7 32 बाइट जो है इस पर सेलेक्ट कर लेना है। और सेलेक्ट करके इस पर ओके पे मैं कर लूँगा क्लिक करके मुझे थोड़ा सा वेट करना होगा। ड्राइवर जैसे ही इंस्टॉल होगा, देखो यस का ऑप्शन आएगा, आप यस पे क्लिक कर लीजिए। ड्राइवर जैसे ही इंस्टॉल होगा आपको इसका परफॉर्मेंस अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। आप कोई भी गेम जो 2 GB ग्राफिक कार्ड में अच्छी तरीके से चल सके वो आप डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर में आसानी से खेल सकते हैं। दोस्तों, आपके कंप्यूटर में मिनिमम कम से कम 4 GB रैम होना चाहिए कोई भी अच्छे से अच्छा गेम खेलने के लिए। तो दोस्तों, मैंने तो ये ग्राफिक कार्ड का आपको जितनी हो सकी मैंने नॉलेज आपको जो है वो दे दिया है। और अगर आपको बराबर से कुछ चीज़ ना समझने आए या कुछ पूछना है तो diamondeducation4u.98@gmail.com पर आप ईमेल करके भी मुझे पूछ सकते हैं, या तो फिर आप मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। में से जितना होगा मैं आपको बताऊंगा। जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले। जब आप इंस्टॉलेशन करेंगे तो आपको कुछ स्टेप आएंगे, चेक सिस्टम चेक, लाइसेंस एग्रीमेंट, ऑप्शन इंस्टॉल, फिनिश। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। वेट करने के बाद ये पूरी चीज़ इंस्टॉल हो जाएगी। यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर लूँगा। यहाँ पे एक्सप्रेस एंड रिकमेंडेड कस्टम है, आपको जो जिस पे क्लिक करना है तो आप क्लिक कर लीजिए। मैं नॉर्मली कस्टम पे रखता हूँ। कस्टम पे रखने के बाद मैं यहाँ पे जो है इसे नेक्स्ट कर लूँगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा परफॉर्मेंस एंड क्लीन इंस्टॉलेशन का। यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे नेक्स्ट कर दूँगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे इसी तरीके से ये जो है वो इंस्टॉल होना चालू हो जाएगा। इंस्टॉल दिस ड्राइवर सॉफ्टवेयर एनीवे, इस पर मैं कर लूँगा क्लिक।
तो जब मैंने अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट किया तो रीस्टार्ट करने के बाद यहाँ पर ग्राफिक का इंस्टॉलेशन का आइकन भी बन के आ जाएगा और आप अपने राइट क्लिक करके कंट्रोल पैनल जो है ग्राफिक कार्ड का देख सकते हैं और सारे एडजस्टमेंट और सारे सिस्टम को आप जान सकते हैं। आपको कम ज़्यादा जो भी इसमें करना है तो एडजस्टमेंट में भी आप यहाँ पर ब्राइटनेस वगैरह सारी चीज़ आप कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से ग्राफिक कार्ड का ड्राइवर इंस्टॉल करने के बाद ग्राफिक कार्ड इस कोटूडियो पुराने ओल्ड पीसी में डालने के बाद ये ऐसा परफॉर्मेंस कर रहा है, ये ऐसा काम कर रहा है जैसे कि कोई i3 का पीसी काम अच्छी तरीके से करता है। तो दोस्तों जिन लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।